अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करते हैं सुरफी टैबलेट्स के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर किसी ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल का आइकन जो है ना वो ज़रूर दबा दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज हम बात करते हैं सुरफी टैबलेट्स के बारे में। इसकी कीमत जो है वो तकरीबन 10 to 20 रुपीज़ है एक पलटी की। अभी इसकी यूज़ की तरफ आते हैं। हम इसको गले की ख़राश के लिए, खांसी के लिए और गले में इरिटेशन होती है, गले में दर्द होती है, उसके लिए हम इसको यूज़ करते हैं। और इसकी कीमत तकरीबन एक पलटे की 10 रुपीज़ है, 20 रुपीज़ है। अभी इसकी साइड इफ़ेक्ट की तरफ आती है। नूज़िया होती है, वेट गेन होता है, खाना हज़म नहीं होता। और इसकी कीमत जो तकरीबन 10 रुपीज़ है आई थिंक। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर किसी ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।